Hello friends, today I'm reading class 1, chapter 4. It's a poem called Bubbles. Bubbles, bubbles, here and there, blow up, in the air. Blowing bubbles is such fun, blowing bubbles one by one. So friends, kai baar bachcho ki choti poem se bhi hame kai naye English words seekhne ko mil jate hain. जो वैसे तो बहुत छोटे और कॉमन वर्ड्स ही होते हैं पर आदत ना होने के कारण हम उसे अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल नहीं कर पाते। अगर आपको ये वीडियोस यूज़फुल लगते हैं तो प्लीज़ इन्हें अपने उन फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें जो आपकी तरह अपनी स्पोकन इंग्लिश और इंग्लिश लैंग्वेज की जो अपनी पकड़ है उसको इम्प्रूव करना चाहते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बटन ज़रूर हिट करें ताकि आगे आने वाले कोई भी वीडियोस आप कभी मिस ना करें। एंड थैंक्स फॉर लिसनिंग।